ये गधा अपने गधे बेटे को हर रोज लात मारना सिखाता है क्योंकि यही गधों का पहचान था। लेकिन छोटे गधे के पास अभी इतना ताकत नहीं हुआ था। अच्छा। छोटा गधा आगे जाके देखता है कि एक चिड़िया पेड़ पर अपना घोंसला बना रहा है और अपने सभी परिवार के साथ आराम से रहता है। फिर तो गधा भी घोंसला बनाने की सोच लेता है। बस बहुत हो गया। और थोड़ा सा सूखे घास को तोड़कर चलो भाई। ऊपर पत्थर पे चढ़ता है तो उससे मेरा क्या फायदा? और ठीक वहीं चिड़ियों के सामने अपना गधे वाला घोंसला बनाने लगता है। गजब। फिर उसमें बैठ जाता है। तभी छोटा चिड़िया कुछ फुसफुसाता है। मेरे पास एक मस्त प्लान है। और फिर गधे के पास आके इसको उड़ने को बोलता है। डरने से क्या फायदा है? तो साला गधा अपने कान को पंख समझकर उड़ने लगता है, सिस्टम पार देंगे। जिससे गधा सच में गधा बन जाता है। फिर सब चिड़िया गधे पे हंसने लगता है।